वही एक मिस्त्री के कारण टाइल्स सही से सेट नहीं हुआ था। इस टाइल्स से आवाज आ रहा था, तो मकान मालिक ने हमको बुलाया और बोले इस टाइल्स को ठीक कर दो, कटिंग करना है, ड्रिल करना है, जो करना है कर दो, लेकिन कुछ पता नहीं चलना चाहिए। इसलिए मैंने ग्राइंडर में 6 mm का बिट लगाया और टाइल्स में 6 mm का होल कर दिए। उसके बाद सीमेंट का घोल बनाकर और पिचकारी में डालकर अच्छे से टाइल्स में घोल डालते हैं। साथ में बीच बीच में हैमर भी चलाते रहने से टाइल्स के अंदर चारों साइड में घोल चला जाता है। देख सकते हैं टाइल्स का जॉइंट में भी आ गया है। और घोल भरने के बाद इस होल को कलर मिक्स करके पैक कर दिए। अब देखिए सामने से देखते हैं फिर भी पता नहीं चलता है होल किस जगह किया हुआ था।